अरे यार, अगर हेलो ये प्यारे लड़कियां गाइस, ऐसे ही वीडियो को चालाकी लास्ट करती में देखना रहेंगी तो दोस्तों। जल्दी ही यह मोबाइल वीडियो कवर काफी बनाने वाली इंटरेस्टिंग बड़ी होने बड़ी वाला है। कंपनियां बंद लास्ट पड़ तक जाएंगी, देखना क्योंकि दोस्तों। आज इस लड़की ने कुछ बहुत ऐसा ही बना शानदार डाला है जिसे वीडियो है। देखकर दुनिया के सारे लोग देखिए यह डरे हुए वर्कर हैं। दरअसल दोस्तों, किस ये तरह लड़की का बहुत कवर गरीब बनाता घर से है, होती है और जिससे 10 साल देखकर सभी लगातार लोग पैसे हैरान इकट्ठे हो जाते करके हैं। ये अपने लिए एक नया आईफोन देखिएगा खरीदती है, दोस्तों, लेकिन उस आईफोन के बहुत ही साथ कोई स्मूथ भी तरीके बैक से कवर बनाता नहीं है मिलता है। नया और आईफोन देखने में भी गिरकर ना काफी टूटे, यूनिक लगता इसलिए है। ये लड़की बैक कवर खरीदने के लिए दुकान पर जाती है, लेकिन दुकानदार बहुत ही लालची किस्म का होता काफी है और अच्छे इस तरीके लड़की के से हाथ कटिंग में वगैरह किया आईफोन जा रहा देखकर है कवर का प्राइस दोगुना और बताता उसमें है और ग्रिड लड़की की प्राइस सहायता सुनकर से हैरान हो जाती है और इस खरीदा भी जा दुकानदार रहा से है। बोलती है, अरे अंकल, क्या आप भी कवर का इतना ज्यादा प्राइस बताकर सभी को लूट रहे हैं? इससे अच्छा तो कवर मैं घर पर ही बना दूंगी। तो दुकानदार इस बहुत लड़की ही से सुंदर चैलेंज लग रहा है करते हुए देखने में। बोलता है, अगर तुमने सच में इससे भी अच्छा कवर काफी बना अच्छा दिया तो मैं चमकदार अपना दिखाई दे दुकान रहा है। बंद करके तुम्हारा लगाया जा रहा गुलामी है करने देखने में। लगूंगा। और लड़की बिना कुछ सोचे समझे हाँ बोल देती है और बिना फटाफट सोचे अपने काम में समझे। लग जाती है। लेकिन उसे देखने से पहले, अगर आपके एक साइड दारू की भट्टी है हेलो और दूसरे दोस्तों, अगर साइड आप इस मंदिर, तो चैनल आप में इन नए हो दोनों तो में से चैनल को कहाँ जाना सब्सक्राइब पसंद जरूर कर करोगे? दीजिएगा सिर्फ मंदिर और जाने वाले कमेंट में लोग जय इस श्री वीडियो राम को जरूर लाइक और लिख सब्सक्राइब दीजिएगा करेंगे। दोस्तों। लास्ट में लड़की ने लास्ट में कितना देखिए कितना अनोखा कवर यूनिक बना